बच्चों, धूप कितनी तेज हो गई है, मेरा तो बस दम घुट रहा है। पानी भी कितना गर्म हो रहा है, गर्मी में तो मटके का पानी भी आग उगल रहा है। माँ, बहुत गर्मी है, पंख जल रहे हैं। ना नया घर, ना कोई ठंडी छांव, कैसे बचाऊं अपने बच्चों को इस तपिश से। देखो मेरा नया कूलर वाला घोंसला, इसमें हवा चलेगी ठंडी ठंडी। रानो चुपचाप देखती है, अपने बच्चों की ओर उदास नजर से देखती है। नहीं, हार नहीं मानूंगी, कुछ तो करूंगी अपने नन्हे नन्हे बच्चों के लिए। और फिर रानो चिड़िया पुराने बांस के टुकड़े, सूखे पत्ते और टूटा हुआ पंखा ढूंढती है। माँ, आप ये क्या कर रही हो? हमारा नया कूलर बनेगा बेटा, अपना जुगाड़ वाला कूलर। और फिर रानो चिड़िया बांस की डंडियों पर एक बड़ा पंखा बांधती है और डोरी से उन्हें घुमाने का इंतजाम करती है। हवा चलती है, बच्चे तो खुशी से उछलने लग जाते हैं। मम्मा, हवा आ रही है, हवा आ रही है मम्मा। हाँ मेरे लाल, अब हम भी ठंडी हवा में रहेंगे। मम्मा देखो ना, अब गर्मी नहीं लगती, कितना मजा आ रहा है ना मम्मा। हाँ मेरे राजकुमार, अब हम भी किसी से कम नहीं है। माँ, ऐसे ही ठंडे पानी का भी जुगाड़ करो ना। हाँ हाँ मेरी बेटी, कल कुछ करती हूँ मैं पानी का भी, आप परेशान ना हो। कालू कौवा और गौरी कौवी दूर से ये सब देख रहे थे। उनकी आंखों में लालच था, लालच से उनकी आंखें चमक रही थी। देख कालू, देख तो सही, ये गरीब रानो भी अब ऐश कर रही है। कूलर भी बना लिया और अब अपने बच्चों को ठंडी हवा दे रही है, वो भी बिना किसी मेहनत के। हमारी तरह ये गरीब कितनी आसानी में खुश हो जाते हैं और हमें तो मेहनत करनी पड़ती है। गोरी गोरी, लगता है रानो चिड़िया को अब अपने बच्चों को ठंडी हवा खिलाने का शौक लग गया है। चलो गोरी, अब इनका ये सुख भी हम छीन लेते हैं, वो कूलर भी अब हमारा होगा गोरी। कालू कौवा और गौरी कौवी एक दूसरे की ओर घूरते हैं। दोनों के चेहरे पर गहरी चालाकी और बुरी नीयत साफ दिखाई दे रही थी। रात के समय कालू कौवा और गौरी कौवी दोनों चोरी कर कर उसका कूलर ले जाते हैं। सुबह रानो चिड़िया देखती है कि कूलर गायब हो गया है। हे भगवान, मेरा सहारा चला गया, अब कैसे बचाऊं अपने बच्चों को? इस गर्मी से कितनी मुश्किल से ये कूलर बनाया था। जंगल में गर्मी बढ़ती है, बच्चे बेहाल हो गए थे, वह प्यासे और कमजोर हो जाते हैं। रानो टूटे मन से अपने बच्चों को गोद में समेटती है। ऐसे ही रात हो जाती है और फिर नई सुबह भी हो जाती है। जब रानो चिड़िया और उसके बच्चे देखेंगे कि उनका कूलर गायब है तो वो क्या करेंगे? सिर्फ रोएंगे और कुछ भी नहीं। गोरी, अब मजा आएगा, अब रानो चिड़िया और उसके बच्चों को भुगतना पड़ेगा और हमारी गर्मी का मौसम आसानी से गुजर जाएगा गोरी। और फिर रानो चिड़िया नदी के किनारे जाती है और बहुत रोती है। हे नदी माँ, अब मैं किससे मांगू दया? मेरे बच्चों का क्या होगा? कोई तो दया करो। तभी पानी में हलचल होती है, चमक उठती है, नदी से एक सुनहरी परी निकलती है, चारों तरफ रोशनी फैल जाती है। रानो चिड़िया, तुम्हारा प्रेम और संघर्ष देखकर मैं प्रसन्न हूँ। माँ, आप कौन? मैं एक जादुई परी हूँ, मैं तुम्हारी मदद करने आई हूँ रानो। परी माँ, हमारा कूलर किसी ने चुरा लिया है और आपको तो पता है मौसम कितना ज्यादा गर्म है। मेरे 8 बच्चे गर्मी से तड़प रहे हैं। ना जाने कौन हमारे कूलर को चुरा कर ले गया। उन्हें मेरे बच्चों पर जरा दया न आई। मैं एक नदी की परी हूँ, मुझे पता है ये काम किसने किया है, लेकिन तुम फिक्र मत करो, तेरे बच्चों के लिए मैं कुछ लाई हूँ, जादुई घास का एक घर और एक कूलर। तभी चमत्कार होता है, घास का सुंदर घर बन जाता है जिसमें घास से बना ठंडा कूलर भी चलता है। रानो परी को धन्यवाद करती है। माँ देखो, कितना सुंदर घर है। हाँ बेटा, भगवान हर गरीब की सुनता है, मेहनत और ममता कभी नहीं हारती।